अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं फिर से अपना व्लॉग लेके आ गई हूँ। आज हम लोग का व्लॉग है, इनके रैम आए हैं। सो अभी वो गए हैं बाहर लेने, तो अभी मैं चाय पी रही हूँ। मेरे चाय पीने का टाइम है। चाय के साथ मैं नमकीन और चूड़ा खाती हूँ। इसमें थोड़ा सा बस चूड़ा डाल दिया, नमकीन खा रही हूँ। और देखती हूँ कब आते हैं, नीचे गए लेने रैम। सो आते हैं और उनके कंप्यूटर में लगाना है, मतलब सीपीयू में, क्योंकि उनके सीपीयू से 16 GB का रैम था। अब 32 GB मंगाए हैं, क्योंकि उनका हाई क्वालिटी का कुछ ज़्यादा वो रहता है काम। सो इसलिए बहुत ज़्यादा गाइस गर्मी बढ़ चुकी है, गर्मी आ चुकी है। अब मौसम आ गया है एसी स्टार्ट करने वाला, बट मेरे को एसी चलाने नहीं दे रहे हैं। सो थोड़ा मैं चाय पी लेती, उसके बाद मैं बनाती हूँ। मिलते थोड़ी देर बाद। सो गाइस लगता है वो आ गए हैं, और अरे नहीं आ गए हैं, आ गए बाहर, लगता कोई आया। और मेरी चाय देखिए कंप्लीट हो गई। मैंने चाय चूड़ा खा भी लिया, मेरा नाश्ता हो गया। कब आएंगे, वेट करते करते गाइस मैं थक गई। देखते हैं, आ गए आ गए आ गए, देखिए आ गई है, देखिए आ गई है, देखिए गाइस आ गए, मिलिए इनसे। तो दोस्तों आ चुका है हमारा नया प्रोडक्ट। आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, देख सकते हैं। और फिलहाल इधर अभी हम लोग इसको पैकेट ओपन भी नहीं किए हैं। और आज हम बढ़ाने वाले हैं, अपग्रेड करने वाले हैं अपने पीसी को, क्योंकि हमारा पहले से 16 GB रैम उसमें पड़ा हुआ है, और 16 GB और हम इसको ऐड करने वाले हैं अभी। तो दोनों मिला के 32 GB रैम होने वाला है। फिर रेंडर में थोड़ा सा स्पीड हम लोग का मेंटेन हो सकेगा। हो ये रहा था कि अभी कुछ प्रोजेक्ट हमको मिल रहे थे जो काफ़ी मतलब हाई क्वालिटी के थे, जिसको रेंडर करने में हम लोग का 2-3 दिन चला जा रहा था। सो अभी फ़िलहाल रैम से थोड़ा सा काम बन जाएगा और मल्टीटास्किंग में भी काफ़ी मदद मिलेगा। सो चलते हैं, आपको दिखाते हैं रैम अपग्रेड करते हुए, और फिर आगे से बात करते हैं। तो ऐसा पूरा खोलेंगे नहीं, ज़्यादा खड़ा नहीं, ये भी दिखाते हैं खुलते पहले। तो हम चलते हैं, इसका अनबॉक्सिंग यहाँ बैठ के करिए ना आराम यहाँ से। पे चलिए अपने बैठेंगे आराम जगह। तो हम चलते हैं दिखाने रैम। सो गाइस हम चल रहे हैं आगे। तो हम दिखाते हैं इनका रैम पीछे कैमरे से शायद। तो अब इसको हम कर रहे हैं अनरैप, और देखते हैं इसमें हमारा रैम आया हुआ है कि नहीं। सो हम देखते हैं इसमें हमारा रैम आया हुआ है कि नहीं। नहीं, कुछ और आया होगा ना। तो आप देख सकते हैं। अच्छा, कभी आपने पार्सल लिया और आपको लगा है कि इसमें कुछ और ही निकल गया हो? नहीं, ऐसा तो कुछ हुआ नहीं है फिलहाल, और इसलिए फ़ैन चला रही हो, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ सुनाई जा रहा होगा। 1 मिनट अभी फ़ैन ऑफ कर रहे हैं। बहुत गर्मी हो रही है, मैं को गाइस फैन नहीं जल्दी चला देते हैं। आ गए फैन बंद करके। फैन ऑफ हो चुका है, और हम अपना निकालते हैं रैम, जो कि हमारा आ चुका है। देखिएगा ना, मैंने उस दिन हो गया। सो देखिए कितना आप प्यारा देख है सकते हैं, यहाँ ये। पे हमारा G स्किल का रैम आ चुका है, और ये हमारा 16 GB का रैम है। और क्या बोलते हैं इसके बारे में, 16 आपने मेरे को तो बोला 32 GB का रैम है। मैंने 16 पहले से, या 16 ये दोनों मिला के 32 ओ हमारा। सॉरी, मुझे लगा कि 16 GB का फिर से मंगा। मेरे को तो कुछ पता ही नहीं था। बताओ, मतलब मैंने झूठ बोल दिया। तो ये रैम हमारा पड़ा है 9400 या 300, वही 9400 के समथिंग में पड़ा है। आप चेक कर सकते हैं इग्नोर किया इसका जा रहा है प्राइस। गाइस, मेरे को इग्नोर किया जा रहा है। और यहाँ पे इसको भी अब अनरैप करना है, दिखाते हैं आपको कंप्यूटर का रैम। जो मेरे को इग्नोर किया गया, जो नहीं देखे होंगे वो देख सकते हैं कि आखिर ये होता कैसा है। 1 मिनट क्या सो गाइस मेरे को बहुत गर्मी हो रही थी, इसलिए वीडियो को बंद करा कर रहे हैं बाल बाहर ले, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ गई गाइस। ऊपर से नॉइस ना है, इसलिए हम लोगों ने फ़ैन भी ऑफ कर दिया है। सो आप इनका रैम देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको अनरैप कर चुके हैं शायद पूरा। अब अंदर का खोला जा रहा है, और यहाँ पे दिखाते हैं कंप्यूटर का रैम। गर्मी जिन्होंने है, नहीं बहुत देखा होगा गर्मी उनके है। लिए क्या ये होता कैसे, फिर इसको इंसर्ट करके दिखाएंगे मदरबोर्ड पे, कंप्यूटर के अपने कैबिनेट के अंदर। इसको मदरबोर्ड के ऊपर लगा। ओह माय गॉड, इट्स लुकिंग सो प्रीटी यार बहुत ऑलरेडी। ज़्यादा हमारे पास अच्छा 2 है, यहाँ पे देख सकते हैं। ये 2 यहाँ पे अभी हम लोग ऑर्डर किए हैं, और ऑलरेडी 2 हमारा वहाँ पे जो चल रहा है, आप देख सकते हैं RGB कलर में जो वहाँ पे चल रहा है, वो भी हमारा रैम है। और सेम रैम है, बस हम लोगों ने वो रैम है। हाँ, वो हम लोगों ने 1.5 साल मतलब तब और लाइट जलेगा ना इसमें? हाँ, अब चारों जलेगा, 2 उसमें। ओ माय गॉड, तब और लाइट जलेगा तो और खुश हो। तो अभी देखिए जो जल रहा है, बड़ा प्यारा लग रहा है। ये है हमारा रैम, और हम चल रहे हैं रैम को इंसर्ट करने। फिर आपको दिखाते हैं कि 2 रैम में कैसे दिख रहा था, और ये 4 रैम के बाद कैसे दिख रहा है। देख रहे होंगे। यस। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना। यहाँ पे क्या देखे ना, कैमरा तो वहाँ पे चलो, तो अभी इसको हम ओपन करेंगे,
फिलहाल इसको प्रिंटर ऐसे लगा लेंगे, लाइट नहीं मारेगा। लाइट अभी इसको ऑफ करते हैं अपने पीसी को। तो अभी हम पीसी को ऑफ कर देते हैं ताकि किसी भी तरह का टेक्निकल तो हम गाइस मजाक कर रहे हैं, थोड़ा मजाक कर रहे हैं। कैसा मजाक। सो हम महारानी की तरह चेयर पे बैठ चुके हैं। बाप रे बहुत ज़्यादा गर्मी हो चुकी है, बाहर भी विंडो नहीं खोल सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही है गाइस, बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रही है। सो ये पीसी ऑफ कर रहे हैं। सो गाइस मैं तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना भूल चुकी हूँ गाइस। हम लोग का अयाज का पार्ट 3 आ चुका है। सो आप लोग को पसंद है तो आप लोग प्लीज़ जाके देखिए और प्लीज़ अच्छे से लाइक करें। और नो मैं अच्छे से लाइक बोल रही नहीं बोल रही अच्छे से कमेंट। मैं कितनी पागल हूँ ना। यहाँ से मेरा मजाक उड़ाया, मैं ये नहीं सोचता मैं हंसाने के लिए बोलती थी, मेरा मजाक उड़ा रहे हो। सो गाइस हमें अच्छे से कमेंट करिए और लाइक्स भी दें अगर आपको पसंद हो तो, और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। 100 टू हेल्प को क्यों। और यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पार्ट 3 का स्क्रिप्ट तैयार हो चुका था, स्टोरी अपलोड भी हो चुका है कल, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। बता दियो। हाँ सबसे पहले अब हमारा पार्ट 4 भी आएगा बहुत जल्द। आप लोग इनसे बोलिए थोड़ा ज़्यादा काम करें। सो देखिए हमारा कंप्यूटर बंद हो चुका है, अब ये CPU खोल रहे हैं। बाप रे कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है ना। यस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अब कैबिनेट खोलने की बारी आ चुकी है ताकि हम अपना दोनों रैम इसके अंदर इंसर्ट कर लाइट सकें। जला लेते ना तो आपको उजाला पड़ता तो दिखता अच्छे से आपको। सभी हो गए लाइट लेने, लाइट आ जाएगी शायद, लाइट आ रही होगी। मेरे मुंह पर अंधेरा कर दिया। चलो ना ठीक है, चलो चलो सो चलते हैं, सो चलते हैं। अच्छा तो हम चलते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं नट खोल रहे हैं, नट खोल रहे हैं, नट खोल रहे हैं। फटाफट देखिए कैसे कैसे नट खोल रहे हैं, देखिए देखिए। करंट नहीं मार रहा है, इसमें प्लग लगा है। अभी देखते हैं अगर यहाँ से डायरेक्ट लग जाएगा तो हमारे उतारेंगे क्या अभी यहाँ पे डायरेक्ट लग जाएगा तो दिक्कत नहीं होगा। देखते हैं कैसे अंदर का। तो आप लोग लगाए हैं तो पता होगा। मैं आपको एक चीज बताना भूल गई, अभी कुछ दिन पहले इस रूम में एक मिनट मैं बोलूं। रुको पहले इसको निकालो, दिखाओ दिखाओ दिखाओ। देखिए गाइस ये है इसका ग्लास और इसको फिलहाल हम रख रहे हैं यहाँ पे। देखिए कितना खाली हो गया, ऐसा लगा खाली डिब्बे की तरह। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा 2 रैम पहले से लगा हुआ है और 2 रैम अभी इसको कनेक्शन हम काट देते हैं यहाँ से। सो यहाँ पे है 2 रैम और 2 रैम और अभी इंसर्ट करते हैं। अभी इसमें बहुत सारी चीज़ अपग्रेड करने हैं जो कि धीरे धीरे हम करेंगे और आपको दिखाएंगे। सेकंड वाले बटन नहीं बंद किए आप, यहाँ नहीं बंद है। अरे सेकंड वाली बंद नहीं करनी है पागल, उसका क्या काम। तो इधर दिखाओ, दिखाई नहीं, वाह मैं नहीं देख रही कैमरे को, देखिए दिख स्टिकर। रहा है ना। ये कुछ स्टिकर, ये ऐसे करो ऐसे यार ऐसे। मैं खड़ा होके दिखा देती हूँ, आपको ज़्यादा दिक्कत होगा ना, आप अच्छे से देखिए। सो देखिए गाइस निकल जाते हैं इसमें भी लाइन देना। सो आप देख सकते हैं 2 रैम है और 2 रैम अभी जा रहा है इंसर्ट होने और उसके बाद देखते हैं हमारा पीसी का स्पीड काफ़ी इंक्रीज़ होने वाला है पहले के कंपैरिजन में, और स्पेशली रेंडर स्पीड हमारा और वीडियो एडिटिंग जब एक्सपोर्ट करते हैं उसका स्पीड। सो अभी देखते हैं यहाँ से डायरेक्ट हम इसको इंसर्ट कर सकते हैं कि नहीं, शायद कर पाएँ। जगह मैच कर लेते हैं, हाँ हो ही जाएगा, हो जाएगा, हो जाना चाहिए। एकदम घुसड़ तो नहीं जाएगा। अभी इसको हम अगर वहाँ नहीं लगेगा तब कहाँ लगाया जाएगा? लग जाएगा यार, अगर नहीं लगेगा तब हम बोल रहे लग जाएगा। मैं पूछ ही नहीं लगा तो नहीं लगा तो फेंक देंगे। सो गाइस ये मेरा कितना मजाक उड़वाते हैं, देख लीजिए आप खुद ही। सच में घुसड़ जाएगा उसी में की लगा क्या प्रिंटर लगेगा। बाप रे सट नहीं जाएगा ये, इसको ऐसे लगाना पड़ता है क्या? सिर्फ चुका ना सीधे सीधे। तो गाइस देख लीजिए बेचारे नीचे बैठ के अपना रैम लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं कितनी क्या मुश्किलों के हालात से गुजर रहे हैं, आप देख सकते हैं ज़मीन पे बैठ के और ये कर रहे हैं अपना काम। बताइए मेरे तो होगा ही नहीं कभी, बेचारे मैं आ रही है। पैर नहीं ला दो, चल ला दूँ क्या? नहीं। तो
तो गाइस उनको ब्रश चाहिए था रैम साफ करने के लिए, सो हम रैम साफ करने के लिए ब्रश ले जा रहे हैं। देखिए रैम साफ होता है कि नहीं इससे, सो हम चलते हैं उनको ब्रश देकर आते हैं। काश उनका रैम लग नहीं पा रहा है, उसमें बहुत ज़्यादा डस्ट बैठ गया है, सो हम चलते हैं उनको ब्रश देकर आते हैं। गाइस इन्होंने ब्रश से साफ कर दिया, आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा डस्ट गिरा है। अब ये लगा रहे हैं अपना रैम। मैं किधर से दिखाऊँ, किधर से दिखाऊँ, इधर से इधर से किधर से, नहीं दिख रहा मेरे को, नहीं। तो गाइस हमें उधर से नहीं दिख रहा था, तो हम इधर आए, फिर भी हमें इधर से नहीं दिख रहा है। मेरे को दिखाना है। आपके नंबर बाल के बीच में ही आ जा रहा है, काटवा दूंगी। यार कैसा स्पेस मेंटेन किया यार, नहीं लग रहा क्या सो ये बेचारे हार मान चुके हैं इसे रैम नहीं लग पा रहा है बेचारे। अरे जगह नहीं बन पा रहा है, क्या नहीं बन पा रहा, जगह नहीं बन पा रहा है, जगह नहीं बन पा रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ गए। देखिए लग पाते नहीं, बड़ा तो नहीं आ गया साइड में, नहीं यार। एक गुड न्यूज़ है, इनका रैम लग चुका है काफ़ी देरों के बाद, और इतनी मुसीबतों उठाने के बाद इनका रैम लग चुका है। आप लोग देखिए अभी तीसरा वाला लगा रहे हैं ना, 2 रैम लग चुके हैं, अभी लगा रहे हैं तीसरा वाला। बाप रे बेचारे, बहुत मैया आ रही इनके ऊपर, कब से आधे घंटे से बेचारे बैठ के रैम लगा रहे हैं बट लग नहीं रहा था। फाइनली हमारा रैम हो गया, तीसरा पार्ट लग गया है, अब चौथा भी लगाना है। कि चौथा लगा रहे हैं ना तीसरा ही गाइस लगा रहे, तीसरा ही लगा रहे हैं, सॉरी लग गया, लग रहा है। ओ माय गॉड लग रहा है, बहुत ज़्यादा मैया आ रही है। लग गया फाइनली लग गया। लास्ट किधर गया सो गाइस हम ये दे रहे हैं चौथा पार्ट इसका। ओह नो सो ये बहुत मेहनत कर रहे हैं अपने एनिमेशन के लिए। इनको पूरा कंप्यूटर सेट करना खुद ही आता है, अपना पूरा पीसी उसी सब अपने ही सेट किया है, कंप्यूटर सब अपना कुछ सब कुछ जितना सब कुछ यही किए हैं। सीपीयू अपना उजाड़ के सब कुछ यही बना लेते हैं, लैपटॉप भी अपना सब कुछ यही बना लेते हैं। हाय कितने हुनार बताइए मेरे को ना, हाय किस्मत वाली में। कितना टाइम लगाएंगे, बस होगी, जैसे प्रेस कर रही है। सो गाइस ये अभी प्रेस कर रहे हैं तो प्रेस करने दीजिए। वैसे प्रेस मतलब आयरन करना भी होता है, सारा आयरन कर रहे हैं। लग गया फाइनली लग गया गाइस, लग गया इनका लग गया। क्या लग गया गाइस, रैम लग गया इनका। कहाँ पे, सीपीयू में। हो गया फाइनली हो गया। बहुत मुश्किलों के बाद, बहुत कोशिशों के बाद हमने अपना रैम फिट कर लिया और काफ़ी कंजेस्टेड हो गया था, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं चारों रैम फिट हो चुका है। सो आज का यही ब्लॉग था हम लोग का पीसी के ऊपर। अब दिखाते हैं लाइट जला के चारों एक साथ जल रहे हैं तो फिर कैसे लग रहे हैं। सो आप देख सकते हैं, ओ माय गॉड सो अब चलते हैं अपना पीसी ऑन करते हैं और देखते हैं कि अब कैसा लुक आता है। और इसमें भी कुछ चीज़ और हम अपग्रेड करने वाले हैं जिसका कॉस्ट काफ़ी हाई है, और बहुत जल्द आपको हम दिखाएंगे आने के बाद प्रोडक्ट की क्या अपग्रेड करने वाले हैं। फिलहाल कुछ डस्ट है इसको हटा दें, और यहाँ पे प्रिंटर पड़ा हुआ है, प्रिंटर को जगह पे रख दें। छोड़े सो मैं ये मोबाइल भी फेंकने जा रही हूँ साथ में, क्यों। अब देखिए हम डस्ट साफ कर रहे हैं, कितनी मेहनत हम भी कर रहे हैं। हम दिखा रहे हम भी मेहनत करते हैं, ये मेरे को सोचते मैं कोई काम नहीं करती हूँ, हम भी मेहनत कर रहे हैं। देखिए कंप्यूटर वाले थोड़ा सा डस्ट हटा दे। अब मेरे को पूरा आ गया डस्ट हटाने के लिए। इसको बस थोड़ा सा कपड़ा मारते हैं, अंदर हाथ नहीं डाल सकते इसका, डाल आप ही पोच दीजिए। तो मेरे ब्लैक पे ट्रैश नहीं करते, मैं तोड़ नहीं दूंगी आपका। अब ब्रश से ही साफ कर लेते हैं। एक मिनट, कितना अच्छा आइडिया है मेरा। ये देखिए फैन में, बाप रे आपके फैन में कितना गर्दा बैठ गया। सिंह के फैन को नचाने कितना मजा आ रहा है। बाप रे हाथ से ज्यादा गर्दे इसमें बैठे हैं, तभी आवाज आ रही है। इसको साफ कर दीजिए ना, ये देखिए बहुत डस्ट है, देखिए। अच्छा कभी साफ हो जाएगा, ना अभी कर दीजिए, बहुत गर्मी है, थोड़ा सा कर दीजिए। बहुत देखिए छना है, हो जाएगा। एक सेकंड में करते हैं यार, तोड़ नहीं दूंगी मैं आपका। वो देखिए ना अंदर है, इतना कौन हटा रहा है यार सच में। और मेरे को लगा दीजिए, इधर भी पूरा डस्ट है। दीजिए मेरे को ब्रश, ये कौन साफ करेगा। आज के इतना काफी दीजिए, अब पीसी को ऑन करते हैं, अब देखते हैं चलता है कि नहीं। लगाने के बाद चलेगा कि नहीं। प्रिंटर दे दीजिए, एक बार देखिए सब फिट एंड फाइन है।
ये सब चीज़ फिट एंड फाइन 100% चले। गाइस देखिए ग्लास अभी टेढ़ा मेढ़ा फिट हो चुका है। टेढ़ा मेढ़ा सही फिट किए हैं। सही से फिट किए हैं यार, मेरे को तो टेढ़ा एंगल लग रहा है, पता किसी नहीं का क्यों। टेढ़ा नहीं है। देख सो देख सकते हैं आप, हमारा चारों रैम वर्क करने लगा, चलने लगा चारों का चारों। और अब काफ़ी अच्छा स्पीड मिलने वाले हैं हम लोग का रेंडर के टाइम में। और आज का यही था, हमको पीसी में अपना रैम फिट करना था, इसी का ब्लॉग बनाना था। सब देख सकते हैं, अभी इसको थोड़ा सफाई कर दे लोग और अच्छे से इसको फिट वगैरह कर दे। सो हमारा रैम लग चुका है, चारों स्लॉट फुल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा 32 GB रैम शो कर रहा है, 32 GB। सो अब टेंशन खत्म फिलहाल का, आगे जो अपग्रेड करेंगे आपको दिखाते रहेंगे। बस यहीं तक का था मेरे को आज तो का हमारा। 33 दिखा रहा है। अरे यार 32 पूरा शो नहीं करता, 31.9 शो कर रहा है। समझे? गाइस फाइनली गाइस इतनी मुश्किलों के बाद हमारा कंप्यूटर सक्सेसफुल हो गया, कामयाब हो गया, रैम लग चुके हैं। सो हम मिलते हैं अगले व्लॉग में। आज के लिए बस इतना ही। सो हमारे चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिए। और स्टोरी आया है, हम बता चुके हैं हमारा आयास पार्ट 3, आप लोग प्लीज़ जाके देखिए। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टाटा बाय।